जैसे ये बेचारा अपने हाथों में उसे ढूंढ रहा है। देखे इस बंदर को जो कैसे इस कुत्ते से अपनी इज्जत बचा रहा है। अरे भाई, जब इतनी शर्म आ रही थी तो पैंट ही पहन लेता। यहाँ पर ये बंदर इस शख्स से जल्दी से केला छीनकर खाने की कोशिश करता है, लेकिन इस दौरान ये कुछ ज्यादा ही फुर्ती दिखा देता है। और वो कहते हैं ना कि जल्दी का काम शैतान का होता है, और कुछ ऐसा यहाँ पर भी होता है, क्योंकि बंदर के हाथ में केला बिल्कुल भी नहीं लगता है और पता नहीं कहाँ गायब हो जाता है।